तो हेलो गाइस, तो आज हमने मंगाया अपने गोप्रो के लिए ट्राइपॉड। ये टेल्सन का है और इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। अनबॉक्सिंग द ट्राइपॉड। मेरा पीए कहाँ है? पीए कम हियर पीए। तो इसको हम खोलते हैं, क्या कहते हैं, किधर से खोलेंगे? इसका बिल है ये है टेल्सन ट्राइपॉड, मिनी ट्राइपॉड है। सेल्फी कैमरा, एक्शन कैमरा गोप्रो के लिए, ठीक है। कर दिया हमने ओपन। और ये है इसका स्क्रू। ये मेरे पास पहले से ही गोप्रो के साथ आया हुआ है, इससे कनेक्ट कर देंगे। तो ये है टेल्सन ट्राइपॉड और गोप्रो, ठीक है। तो ये कितना लंबा हो जाता है, ये ज्वाइंट कर सकते हैं इसे। और क्या है इसमें का खासियत है, ये ब्लॉगिंग के लिए है। इसे यूँ करके ओपन खड़ा कर सकते हैं और यूँ करके ओपन। तो इसमें गोप्रो बस देते हैं हम। तो ये हो गया हमारा कैमरा रेडी। और इसे करते हैं हम ओपन। टिक टिक टिक। तो हेलो गाइस, तो ये हो गया हमारा रेडी कैमरा। अब इसके लिए हम क्या अब माइक अडेप्टर मंगाएंगे, ठीक है।